अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज मैं आपको बताऊंगी शहद से खांसी का खात्मा किस तरह कर सकते हैं। आसान नुस्खा यूज़ करें, जो कि है 1 कप में नीम गर्म पानी में शहद के 2 से 3 स्पून डालकर ये मशरूब रात को सोने से कबल पिएं। इसकी वजह से सीने की जकड़न और कफ से फौरी निजात मिलेगी। मुतअद्दिद रिसर्च के मुताबिक ये बात साबित हो चुकी है कि शहद की वजह से सीने की जकड़न, खांसी और इन्फेक्शन से फौरी तौर पर निजात मिलती है। आजमाइएगा ज़रूर, फ़ायदा हुआ या नहीं कमेंट में बताइएगा ज़रूर। अल्लाह हाफिज़।